नमस्कार साथियों, एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल केवल से मशीन पे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं उषा जनोमी का माई फैब बारबी। एक नया मॉडल आया है इनका, अपडेटेड हो गया है पहले से, तो उसी की अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करने के बाद आपको इस तरह से बारबी मॉडल दिखेगा। इसमें नया अपडेटेड फीचर के साथ अपडेट ये हुआ है, ऑटोमेटिक थ्रेडिंग में आ गया है ऑप्शन। पहले इसमें ऑटोमेटिक धागा डालने का सिस्टम नहीं आता था। साथ में इसमें नए फुट्स जो हैं आपको बताया दूँ क्या क्या आते हैं। एक ये जिपर फुट आता है, पिको फुट आएगा इसमें, ये देख रहे हैं इसमें गैदरिंग फुट है, ये हेमिंग का, ये 1/4 सीम फुट है, ये हेमिंग करने के लिए ब्लैक गाइडर आता है, ये इसमें काज के लिए 3 नीडल इसमें साथ में आती हैं, 3 बॉबिन, ये स्क्रू ड्राइवर, ये सीम रिपर, ये एम्ब्रॉयडरी प्लेट है, बटन और एम्ब्रॉयडरी करने के लिए ये काम आती है। साथ में मशीन के साथ फुट पैडल आएगा इसका, ये कवर है इसका पॉली कवर। साथ में इसमें खासियत यह है कि इस मशीन के साथ एक ड्रेस मेकिंग की बुक भी आती है साथ में, और इसके साथ एक ये स्विंग बॉक्स भी आता है जो कि मशीन के साथ फ्री आएगा। ये बॉक्स है। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा हो। इसी तरह मैं वीडियो डालता रहूँगा। आप सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को। धन्यवाद।